गुड ठीक है। मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। वेल, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। टुडे इन फुटप्रिंट्स वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू चैप्टर टुडे, दैट इज चैप्टर नंबर 9, व्हिच नेम इज होली। वेरी वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी, एंड दिस स्टोरी रिवील्स, व्हाट डज इट रिवील? तो इट रिवील्स old psychology of Indian society. It reveals the old psychology of Indian society. There was a time when girls were considered inferior to boys, and boys have very good position in their society, their family, and they used to be provided all the luxuries and facilities. On the other hand, girls were regarded as burden, and their mother and father, their parents, they had only one intention, that these girls should be married as soon as it is possible. They used not to care. The hack driver was completed. If something is remaining, so I will tell you, if we have started Holi, then let us continue it. Maybe one or two paragraphs would be remaining. We will complete it. Don't worry. But it has been started, so let us continue. So here we are talking about Indian psychology. What old people, old family used to think about girls. Those times, girls were only burden for their family, and they wanted to marry them as soon as it was possible. But the today scenario has been totally changed because of awareness, and you are very lucky that you have born in this age where boys and girls both are treated equally. But many years before, the same place of our country, the villages of our country are the witness when girls were treated very badly. One story we have today, and we will go through. The name of the story is Holi, in which you will try to understand the situations of girls that time, not at the present time, how much problem they were facing, what was their condition, and what their parents used to think. You will see their pitiable condition. And if girl is a special child, she is really a garbage for the family. So in this story, Bholi, actually the main character is Bholi here, but her name is not Bholi, her name is Sulekha. What is her name? Yes, her name is Sulekha. Then why people call her Bholi? There is a reason behind that, and we will see why Sulekha was named Bholi. So as I told you, her name was Sulekha, but since her childhood, everyone had been calling her Bholi. And Bholi means, you know very well, Bholi means simpleton, Hindi, Sidha Sada. So you can understand, she was a very innocent and simple girl. And because of this, people used to call her Bholi. When she was the fourth daughter of his father, whose name is Ramlal. The name of Holi's father is Ramlal, and he was by profession a Nambardar. Nambardar is a post you will find in village. This is a post which is known as Nambardar. So his father was occupying this post, and she was the fourth daughter. We can say the youngest one. Three other daughters were also of Ramlal, but they were younger than Sulekha. And she is the youngest one. When she was only 10 months old, unfortunately, that time she had fallen off the cot. C-O-T, cot. Do you know the meaning of cot? I am waiting for your reply. Do you know the meaning of cot?
If you don't know, you can say no, sir. हाँ, आप बोलते नहीं है, इट इज वेरी बैड. मेनी अ टाइम आई हैव टोल्ड यू इट मस्ट नॉट बी अ पैसिव क्लास, बी एक्टिव. कॉट मीन्स चारपाई. चारपाई समझते हैं ना, अब तो शहर में कम दिखता है, गांव में ज्यादा दिखता था चारपाई. अभी भी दिखते हैं गांव में, तो उस कॉट पे, गांव में कॉट ही ज्यादा होता था, वो बेड वगैरह जो आज के डेट में पलंग है वो नहीं होता. तो अनफॉर्चुनेटली she had fallen off the cot and her head, perhaps it has damaged some parts of her brain. और गिरने की वजह से उसके ब्रेन में शायद कुछ डैमेज हुआ. And that was why she remained a backward child and came to be known as Bholi the Simpleton. और दिमाग में चोट लगने की वजह से शायद उसका कुछ नर्व सिस्टम प्रॉब्लम में आया होगा, तो वो आम बच्चों की तरह नहीं थी, उनकी तरह बहुत एक्टिव नहीं थी, प्लेफुल नहीं थी, और इसीलिए लोगों ने उसको भोली कहना शुरू कर दिया. एट बर्थ द चाइल्ड वॉज वेरी फेयर एंड प्रीटी. लेकिन जब उसका जन्म हुआ था वो बहुत ही खूबसूरत थी और गोरी भी थी, अच्छी बच्ची थी. बट वेन सी वॉज टू ईयर्स ओल्ड, लेकिन जैसे ही वो 2 साल की हुई, सी हैड एन अटैक ऑफ स्मॉल पॉक्स. स्मॉल पॉक्स आप सभी लोग जानते हैं ना, डू ऑल ऑफ यू नो स्मॉल पॉक्स? हाँ, इसमें पूरे चेहरे पूरे बॉडी पे कुछ दाग हो जाते. ओनली द आईज वर सेफ बट द इंटायर बॉडी वॉज परमानेंटली डिसफिगर्ड बाय डीप ब्लैक पॉक मार्क्स. काले काले धब्बे उसके पूरे बॉडी पे, पूरे चेहरे पे पूरे तरह से फैल गए, सिर्फ उसकी आंखें बची रह गई. तो देखिए कैसे किस्मत उसके साथ खेल खेल रही है, एक के बाद एक एक्सीडेंट उसके साथ हो रहा है, दुर्घटनाएं हो रही है. बेचारी लिटिल सुलेखा कुड नॉट स्पीक टिल सी वाज 5. 5 साल की उम्र तक वो कभी कुछ बोली ही नहीं. इवन द पेरेंट्स ऑफ सुलेखा थॉट द गर्ल वाज डम. इसके पेरेंट को लगने लगा कि ये लड़की लगता है गूंगी. एंड वेन एट लास्ट सी लर्न टू स्पीक सी स्टैमर्ड. और जब अंत में उसने बोलना शुरू किया तो स्टैमरिंग करने लगी. स्टैमर मीन्स हकलाना. तो पहले तो 5 साल तक वो बोली ही नहीं, और जब 5 साल के बाद उसने बोलना शुरू किया तो वो भी हकला के बोला, ये भी अच्छा नहीं था. The other children often made fun of her and mimicked her. छोटे बच्चों को आप जानते ही, उसके साथ के उसके उम्र के जो बच्चे थे वो अक्सर उसकी नकल उतारते थे, कैसे वो हकलाती और उसका मजाक उड़ाया करते. Because of this, the girl was depressing and that is why she left talking to anyone. इसके वजह से लड़की जो है कहीं ना कहीं डिप्रेशन की शिकार हो गई और उसने धीरे धीरे बोलना ही बंद कर दिया, किसी से वो कुछ भी नहीं बोल, बस अकेले रहती. सी वॉज इंजॉइंग हर लोनलीनेस बिकॉज ऑफ द रूड एंड रिडिक्यूलस बिहेवियर ऑफ सोसाइटी एंड पीयर ग्रुप्स. इसके वजह से इसका यह हाल हुआ. रामलाल हैड 7 चिल्ड्रन. रामलाल के टोटल 7 बच्चे, 3 सन्स एंड 4 डॉटर्स. तो डॉटर्स के बारे में वी हैव ऑलरेडी मेंशन, लेकिन उनके 3 लड़के भी, टोटल 7 बच्चे. एंड द यंगेस्ट ऑफ देम वाज भोली. जैसा मैंने पहले ही कहा, सबसे छोटी वाली जो बच्ची है उसका नाम है भोली. इट वाज अ प्रोस्पेरस फार्मर्स हाउसहोल्ड एंड देयर वाज प्लेंटी टू ईट एंड ड्रिंक. उनके फादर जो हैं वो प्रोस्पेरस फार्मर है. प्रोस्पेरस का मतलब समृद्ध, किसी चीज की कमी नहीं है, खाने पीने की कोई प्रॉब्लम नहीं है. फादर जो है वो जॉब में भी है, एक अच्छा पोस्ट है, सम्मान है, रिस्पेक्ट है, सब कुछ है. All the children except Bholi were healthy and strong. उनके सारे बच्चे जो हैं वो भी सब ठीक ठाक हैं देखने में, कोई बुरी नहीं है, बस एक भोली जो है वही औरों से अलग. स्मॉल पॉक्स के वजह से उसका पूरा चेहरा डिसफिगर हो गया और वह स्टैमर भी करती है, बहुत सारे प्रॉब्लम है जिसके वजह से माता पिता जो है थोड़े चिंतित रहते. The sons had been sent to the city to study with schools and later in college.
तो जैसा मैंने इन द बिगिनिंग आई टोल्ड यू, दिस इज द स्टोरी ऑफ दैट टाइम व्हेन गर्ल्स वर कंसीडर्ड इनफीरियर टू बॉयज। तो जहां तक लड़कों का सवाल है, तो घर में किसी चीज की कमी नहीं है। फादर इज ए प्रोस्पेरस मैन, सो ही सेंड देम गुड स्कूल्स वेयर दे कुड लर्न, एंड आफ्टर दैट दे वर सेंट इन द कॉलेज ऑल्सो, इन द रिप्यूटेड कॉलेज फॉर हायर एजुकेशन। बट वॉट अबाउट द गर्ल्स, वर द गर्ल्स ऑल्सो सेंट टू स्कूल एंड कॉलेज? Of the daughters, Radha, the eldest, had already been married. उनकी सबसे बड़ी लड़की जिसका नाम राधा, उसका पहले ही उन्होंने विवाह कर दिया, जल्दी ही कम ही उम्र में विवाह कर दिया। और लड़कियों को उस समय पढ़ाना लिखाना बहुत अच्छा नहीं माना जाता। The second daughter, whose name is Mangla, her marriage had also been settled. उसका विवाह भी जो है सेटल हो गया। देखिए माता पिता विवाह के लिए कितने चिंतित रहते। लड़कियों से उनका एक ही सरोकार होता था उस जमाने में कि जितनी जल्दी इसका विवाह करके इसको ससुराल भेज दो और हम लोग मुक्त हो जाए, ये उनका इंटेंशन होता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो मंगला की भी शादी जो है वो ठीक हो गई और राधा की शादी ऑलरेडी हो चुकी। एंड रामलाल वुड थिंक ऑफ द थर्ड चंपा, उसके बाद तीसरे नंबर की जो लड़की है उसका नाम चंपा है, उसके बारे में सोच। All these girls were good-looking, healthy girls, and it was not difficult to find bridegroom for them. ये सारी लड़कियाँ देखने में ठीक ठाक हैं, नाक नक से अच्छे हैं, हेल्दी हैं, इसलिए इनके लिए वर ढूंढने में या इनका दूल्हा ढूंढने में कोई बहुत परेशानी नहीं, क्योंकि लड़कियाँ देखने में ठीक ठाक थी। लेकिन वाट अबाउट भोली, उसके लिए तो बहुत बड़ी समस्या। माता पिता सोचते हैं कि गॉड नोज हु विल be ready to marry this girl, will anyone be ready or not, it is quite impossible that anyone would be married to this girl. So Ramlal was so much worried for Bholi, and because she had neither good looks and nor intelligence, kyunki parent ka manna tha ki na to ye good looking hai iske paas aur na hi intelligence, dono mein se koi cheez nahi, to koi bhi ladka aisi ladki ko apna jeevan sathi kyon banayega, देखने में भी अच्छी नहीं है, स्मॉल पॉक्स की वजह से पूरा चेहरा उसका खराब है, और इसकी तो बुद्धि भी नहीं है, इंटेलिजेंस भी नहीं, तो ये दोनों चीज़ें इसके पास नहीं, तो इसलिए ऐसी लड़की के साथ कोई भी विवाह करना नहीं चाहता। भोली वाज नाउ 7 years old, अब भोली की जो उम्र है समय के साथ वो भी बड़ी हो रही है, एंड सी हैज बिकम 7 years old नाउ। And then it was the time when Mangla was also married. उसके बाद मैंने बताया मंगला का विवाह ऑलरेडी तय हो गया था, फिर उसके भी विवाह उन लोगों ने कर दी। The same year, उसी साल की बात है कि a primary school for girls was opened in their village. समय के साथ शायद वहाँ भी revolution धीरे धीरे आ रहा था और कहीं ना कहीं society was realizing that girls should also be taught. This they also have right to stand on their own feet, they also have right to be independent. This was, we can say, the first time when it was realized in the society or by the concerned authorities, and this is the reason that a new primary school for girls were opened in the village of Ramlal. Aur iske natije mein Ramlal ke gaon mein ek naya primary school khola gaya jo ladkiyon ke liye tha. शायद लड़कियों के बारे में यहाँ से सोचना सोसाइटी ने शुरू किया होगा, और इसी के रिजल्ट में वहाँ पे एक प्राइमरी स्कूल खोला गया जो सिर्फ लड़कियों के लिए था, और नंबरदार से ऊपर का पोस्ट होता है तहसीलदार। तो भोली के जो फादर हैं वो नंबरदार हैं और उनके जो सीनियर हैं उनका पोस्ट को तहसीलदार कहा जाता। तो तहसीलदार साहब जो हैं वो आए थे और उन्होंने ही इसका उद्घाटन किया है सेरेमनी में, और उन्होंने स्पेशली रामलाल से कहा कि एज ए रेवेन्यू ऑफिसर यू आर द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट इन द विलेज। तहसीलदार रेवेन्यू ऑफिसर को बोलते हैं। तो बोले कि आप गांव में रहते हैं तो यहाँ पे आप सरकार के नुमाइंदे के तौर पे हैं, आप उनके रिप्रेजेंटेटिव के रूप में हैं, तो इसलिए जब गाँव में स्कूल खुला है तो इट इज योर फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ड्यूटी टू गेट योर ओन डाउटर एनरोल्ड टू मोटिवेट द अदर पेरेंट्स ऑफ दिस विलेज। देखिए उन्होंने क्या कहा,
as Ramlal was a government officer, he was a revenue officer, so in the village he was the representative of the government. So it is his first and foremost duty to get his own daughter enrolled in the new primary school that was for girls in order to motivate the other parents of the village. Baat samajh mein aayi? Did you understand what I said? Kya kaha? Tahsildar ne kya kaha? Yes, because he was government officer, so he was the representative of government in that village. Now you know when your senior says to you something, then it is just like an instruction for you. So Ramlal came in trouble. You know, the mentality can't be changed in a day or in a night. It is impossible. It is very difficult to change the mentality of person. It happens, but slowly and gradually. The same thing happened with Ramlal. His officer, his senior has instructed him, so he has to do. But actually, he does not want to get any of his daughters enrolled in the village. He shared this problem to his wife because the instruction of the officer or his senior officer cannot be ignored. So they have to take some decision. Then it was decided that they will get their youngest son, whose name is, sorry, youngest son, youngest daughter, whose name is Bholi or Sulekha, enrolled in the new primary school because she is already a burden in the on the family. So in place of keeping her home, she must be sent to school. By doing so, the instruction of the tahsildar would be followed and they will also get some relaxation from this burden for some time. तो उनको ये लगा कि ये बड़ा ही अच्छा तरीका है, इस तरह से तहसीलदार की बात भी रह जाएगी और उनको भी इससे थोड़ी समय के लिए मुक्ति मिल जाएगी और अच्छा स्कूल में इसी को भेज दीजिए, क्या प्रॉब्लम. But Bholi has never been to outside of the house. भोली बिचारी कभी घर से बाहर गई नहीं. अब लोग उसको कितना प्रेम करते हैं ये तो आप समझ ही रहे हो, तो कोई उसको कहाँ ले जाएगा. उसने जब से होश संभाला है, when she was in her own conscious, she always found herself in home. उसने हमेशा अपने आप को घर में ही, वो कभी बाहर नहीं गई, बस आस पास दो चार घर तक ही, उसके बाद उसको बाहर जाने का मौका मिला नहीं. So this is the reason when in the morning she was getting prepared for sending the school, she started crying. क्यों इसके पीछे का भी रीजन जानिएगा तो बड़ा मजेदार इंसिडेंट है. There was a cow in the house of Bholi whose name was Lakshmi. उनके घर में एक गाय थी जिसका नाम था लक्ष्मी. And when Lakshmi became old, her father sold her to someone, किसी को उन्होंने बेच दिया क्योंकि वो बूढ़ी हो गई थी. और भोली ने उसको देखा था कि गाय को किस तरह से फोर्सफुली वो लोग जो है वहाँ से ले जा रहे हैं और उसके बाद लक्ष्मी कभी भी वापस लौट कर नहीं आई, वो काऊ कभी भी लौट कर वापस नहीं आई. तो कहीं ना कहीं उसके माइंड में ये बात भी है, दिस वॉज ऑल्सो इन द माइंड ऑफ भोली, when Lakshmi did not come out, when she went out of the house and these people are also taking her out of home, maybe that she would also not be returned. So she did not want to go out. इसलिए वो बाहर नहीं जाना चाहती और वो चीखने लगती. Her father makes her understand that they are taking her to the school where she could learn something. She would enjoy with other children of the school. That is a very nice place. उसको समझाते हैं. But she did not know what a school was like.
उसको नहीं पता कि स्कूल क्या है, स्कूल में क्या होता है, स्कूल क्या चीज, बस उसको अपनी गाय लक्ष्मी की बात याद है जो बेचने के बाद कभी वापस लौट कर नहीं आई। एंड सी इज सेइंग नो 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 एंड सी इज शाउटिंग, एक्चुअली सी डज नॉट वांट टू गो टू स्कूल। हर फादर्स फोर्सफुली टूक हर टू स्कूल एंड कॉल्ड हर अ फूल, उन्होंने कहा तुम बिल्कुल ही मूर्ख, आई एम ओनली टेकिंग यू टू स्कूल। देन ही टोल्ड हिज वाइफ मिस द मदर ऑफ होली लेट हर वियर सम डिसेंट क्लॉथ टू, आज इसको थोड़ा अच्छे ढंग के कपड़े पहनाओ, अदरवाइज व्हाट द पीपल ऑफ द स्कूल द कलर्स द टीचर्स द अदर चिल्ड्रेन थिंक अबाउट रामलाल, कि अपनी बच्ची को वो कैसे रख। तो भोली को कभी किसी ने केयर नहीं किया कि उसने क्या पहना है क्या नहीं पहना है, इट इज़ नॉट अ मैटर ऑफ कंसर्न फॉर एनी मेम्बर ऑफ द फैमिली, किसी को उसके साथ इतनी सहानुभूति इतनी सिंपैथी कभी रही नहीं। तो इट इज़ द फर्स्ट टाइम व्हेन भोली वाज बीइंग ड्रेस्ड अप, तो उसको कहीं ना कहीं ये बात अच्छी भी लग रही थी कि आज पहली बार कोई उसको इतना ध्यान भी दे रहा है, अच्छे कपड़े पहनने को मिल रहे हैं, ये सब बातें उसे अच्छी लगी। न्यू क्लोथ्स हैड नेवर बीन मेड फॉर भोली, भोली के लिए कभी नए कपड़े नहीं बनवाए गए, चाहे कोई भी त्यौहार आया हो या जो भी। तो यू मस्ट बी थिंकिंग व्हाट सी यूज्ड टू वियर, आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आखिर वो पहनती क्या होगी, तो क्या ये क्वेश्चन आ रहा हाँ। तो आप देखिए अक्सर क्या होता है कि घर में जब बहुत सारे बच्चे होते हैं तो जो छोटा वाला बच्चा होता है उसको अक्सर अपने बड़े भाई बहनों के कपड़े मिल जाते, तो भोली वाज ऑल्सो हैविंग द क्लॉथ बट डैट वाज ऑलरेडी बोर्न बाय हर एल्डर सिस्टर्स, तो बड़ी बहनों के जो कपड़े होते हैं वही भोली को मिल जाते। भोली के लिए कभी भी कोई स्पेशल क्लॉथ नहीं बनाया गया, नो वन केयर टू मेंड और वॉश हर क्लॉथ्स ऑल्सो, कोई उसके कपड़े को धोता भी नहीं है। बट टूडे सी वॉज फीलिंग सो लकी बिकॉज ऑफ रिसीविंग अ क्लीन ड्रेस व्हिच हैड श्रंक आफ्टर मेनी वॉशिंग्स एंड नो लॉन्गर फिटेड चंपा, आज वो थोड़ी सी खुश है क्योंकि उसको एक नई सी ड्रेस मिली है, बट एक्चुअली इट इज नॉट अ न्यू ड्रेस दैट हैज बीन ऑलरेडी लेफ्ट बाय चंपा, चंपा जो उससे बड़ी वाली है उसका ड्रेस है वो, और बहुत ही सिकुड़ गया है कई वॉशिंग होने के वजह से, लेकिन भोली के लिए वो नया है क्योंकि उसने उसको पहले कभी नहीं पहना। सी वाज इवन बाथेड, आज उसको किसी ने नहलाया भी है, ऑयल्ड एंड रब्ड इन हर ड्राई एंड मैटेड हेयर, और उसको तेल भी लगाया गया उसके सिर पर, पहले कभी किसी ने लगाया नहीं, उसके बाल हमेशा उलझे रहते हैं, बालों में प्रॉपरली आप कॉम नहीं करेंगे ऑयल नहीं लगाएंगे तो आपके बाल जो हैं वो इस तरह से हो जाते हैं, तो कोई उसकी केयर इतनी करता नहीं है, आज सारे लोग केयर कर रहे हैं, तो भोली बहुत ही खुश हुई। ओनली देन डिड सी बिगिन टू बिलीव दैट सी वॉज बींग टेकन टू अ प्लेस देन होम, और ये सब होने के बाद उसको रियलाइज होने लगा कि वो किसी ऐसे जगह पे ले जाई जा रही है जो घर से ज्यादा अच्छा, तभी तो इतनी तैयारियां की जा रही। व्हेन दे रीच्ड द स्कूल द चिल्ड्रेन वर ऑलरेडी इन देयर क्लास, जब वो स्कूल पहुंचे तो उन्होंने क्या देखा, हाँ सर आई ऑल्सो दिस सिचुएशन के बारे में, देखिए अदिति ने क्या लिखा है, हाँ तो देयर आफ्टर व्हेन दे रीच द स्कूल दे फाउंड दैट द चिल्ड्रन वर ऑलरेडी इन देयर क्लासरूम, रामलाल हैंडेड ओवर हिज डॉटर टू द हेड मिस्ट्रेस, तो मालूम है स्कूल में छोटे छोटे स्कूल में हेड मास्टर होते हैं हेड मिस्ट्रेस होते हैं, डू यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन हेड मास्टर एंड प्रिंसिपल, तुम लोग बोलते नहीं हो बेटा, यस नो कुछ तो बोलो, डज एनीवन अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन हेड मास्टर, क्या डिफरेंस है बताओ, देखिए ऐसा है कि जो स्कूल छोटे होते हैं ठीक है, जो स्कूल प्राइमरी स्कूल है
हाई स्कूल है, यानी कि 10th तक ही है, वहाँ के जो इंचार्ज होते हैं उनको हेडमास्टर कहा जाता है, अगर फीमेल है तो हेडमिस्ट्रेस कहा जाएगा। लेकिन जैसे ही स्कूल 10+2 हो जाए, बड़ा हो जाए, तो वहाँ के जो इंचार्ज होते हैं उनको प्रिंसिपल कहते हैं। जैसे आपके स्कूल में जो आपके हेड हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, हेडमास्टर बोलते हैं या प्रिंसिपल बोलते हैं? प्रिंसिपल बोलते हैं, प्रिंसिपल। आपका स्कूल बहुत बड़ा स्कूल है, 10+2 स्कूल है ना, ये छोटा स्कूल थोड़ी है, इसलिए यहाँ पे जो भी होंगे वो प्रिंसिपल होंगे, ना कि हेडमास्टर। तो खैर, रामलाल हैंडेड ओवर हिज डॉटर टू द हेड मिस्ट्रेस, लेफ्ट अलोन द पुअर गर्ल लुक्ड अबाउट हर विद फियर लैडन आइज। पहली बार, इट इज द फर्स्ट टाइम व्हेन द लिटिल इनोसेंट गर्ल भोली इज इंटरैक्टिंग विद एनी अननोन पर्सन। यह पहली बार सा समय है जब यह बेचारी लड़की किसी अननोन पर्सन से इंटरैक्ट कर रही, ऐसा पहले कभी मौका नहीं आया। सी सॉ दैट देयर वर सेवरल रूम्स इन द स्कूल एंड इन ईच रूम गर्ल्स लाइक हर स्क्वेटेड ऑन मैट्स। और बहुत सारे कमरे हैं, बहुत सारे कमरे में उसी की उम्र की लड़कियां जो हैं मैट बिछा के उस पर बैठी हुई हैं, स्क्वैट स्क्वैट यानी पालथी मारकर बैठ जाना। तो गांव में आप देखते होंगे वहां पे कुर्सी बेंच इस तरह का नहीं रहता, लोग मैट पे ही बैठते हैं और वहीं पे पढ़ाई करते हैं। तो उसने देखा, उसके अंदर थोड़ा सा डर भी है कि पता नहीं हाउ दे पीपल विल बिहेव विद हर। एंड दिस चिल्ड्रेन रीडिंग सम बुक्स, समवन राइटिंग ऑन स्लेट्स, एवरीवन इज बिजी इन लर्निंग एंड टीचिंग कोर्सेस। द हेड मिस्ट्रेस आस्क्ड भोली टू सिट डाउन इन अ कॉर्नर इन वन ऑफ द क्लास। हेड मिस्ट्रेस ने उसको एक कॉर्नर में बैठने के लिए कहा कि तुम भी यहाँ बैठ जाओ एंड योर लर्निंग वुड बी स्टार्टेड नाउ। बट भोली इज क्वाइट अननोन टू ऑल दिस थिंग्स। एक्चुअली सी डज नॉट नो दैट स्कूल इज द प्लेस, स्कूल इज द टेम्पल वेयर एवरी वन कम्स टू लर्न एंड ब्राउट हर कैरियर एंड फ्यूचर। हेयर पीपुल आर मेड अ गुड सिटीजन। उसको ये सब बातें पता नहीं, बट सी इज हैप्पी बिकॉज ऑल द चिल्ड्रेन हु वर प्रेजेंट ओवर देयर देवर ऑफ द सेम एज ऑफ भोली। सारे बच्चे जो वहाँ हैं वो सभी के सभी भोली की उम्र के ही हैं। तो भोली ये सब देख करके काफी खुश होती है मन ही मन कि चलिए कम से कम सारे बच्चे उसके उम्र के हैं तो सब कुछ ठीक ही ठाक होगा। देयर आफ्टर द टीचर टेल्स भोली दैट नो वन विल लाफ एट यू हियर, पीपुल विल लिसन टू यू। ओके, तो भोली डिड नॉट नो एग्जैक्टली ये स्कूल वाज लाइक व्हाट हैपेंड देयर। जैसा मैंने आपको कहा कि भोली को बिल्कुल भी पता नहीं है कि स्कूल क्या चीज होता है, बट सी वाज ग्लैड टू फाइंड सो मेनी गर्ल्स ऑलमोस्ट ऑफ हर ओन एज प्रेजेंट देयर एंड सी होप्ड दैट वन ऑफ दिस गर्ल्स माइट बिकम हर फ्रेंड। उसको उम्मीद है कि इनमें से कोई बच्चे जो है, कोई एक ही सही, उसका एक दोस्त भी बनेगा। और भोली की कोई दोस्त नहीं है, तो आप जानते हैं कि अगर आपके पास कोई दोस्त है आप उसके साथ खेल सकते हैं, उससे अपनी बातों को शेयर कर सकते हैं, लेकिन भोली के साथ ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि उसके साथ कोई दोस्ती करना चाहता ही नहीं। द लेडी टीचर हु वॉज इन द क्लास वॉज सेइंग समथिंग टू द गर्ल्स बट भोली कुड अंडरस्टैंड नथिंग। उस क्लास में जो लेडी टीचर थी वो बच्चियों को कुछ बता रही थी बट भोली वॉज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, वो उसको कुछ बात समझ में नहीं आ रही। बट सी वॉज लुकिंग एट द पिक्चर्स ऑन द वॉल, लेकिन दीवार पे बने हुए पिक्चर्स को वो देख रही थी। आपने देखा होगा जूनियर क्लासेस में दीवारों पे कई तरह के पिक्चर्स ड्राइंग बने रहते हैं बच्चों को समझाने के लिए। दिस कलर फैसिनेटेड हर, द हॉर्स वॉज ब्राउन जस्ट लाइक द हॉर्स। और दीवार पे ये जो कलरफुल पेंटिंग है उसने कहीं ना कहीं उसको फैसिनेट किया, वो काफी अच्छा फील करती। दीवार पे कई तरह के चीजों या जानवरों का, पक्षियों का फिगर बना हुआ है, जैसे कि एक घोड़ा, दैट वॉज रियली अ ब्राउन कलर। उसने देखा कि वाकई में जैसे घोड़े ब्राउन कलर के होते हैं, बिल्कुल वैसे ही ब्राउन कलर का ये घोड़ा यहाँ बना हुआ है। कभी कभी वो देखती है कि उसके गांव में जो तहसीलदार साहब आते हैं
जो उसके फादर के सीनियर हैं, तो ऐसे ही घोड़े पर बैठ के आते, बिल्कुल उनके घोड़े की तरह ही एक घोड़ा दिख रहा है। तो उसको याद आता है कि ये घोड़ा बिल्कुल वैसे ही दिख रहा है।